हेलो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने एक और नए वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि कार्टून में बैकग्राउंड में जो म्यूजिक लगता है, साउंड इफेक्ट जो लगता है, उसे हम कहां से डाउनलोड करेंगे और कैसे अपने म्यूजिक में लगाना है। फ्रेंड्स, पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगी, तो फ्रेंड्स इस वीडियो को पूरा देखिएगा। ये वीडियो छोटी सी ही होगी, ज़्यादा लंबी नहीं होगी फ्रेंड्स, इसलिए आप पूरा वीडियो जरूर देखिएगा और इससे आपको बहुत बेनिफिट मिलेगी। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, कार्टून वीडियो में जो इफेक्ट, साउंड इफेक्ट, वो ये इतना भी साउंड लगता है, जो कि बिल्ली वाला या किसी तरह का भी जो भी हो साउंड इफेक्ट, सब हम आज आपको क्लियर कर देंगे कैसे डाउनलोड करना है, कहाँ से क्या करना है। तो फ्रेंड्स, हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। यूट्यूब पे आके फ्रेंड्स आपको लिखना पड़ेगा कार्टून साउंड। फ्रेंड्स, कार्टून साउंड इफेक्ट लिखना पड़ेगा आपको, कार्टून साउंड इफेक्ट। देखिए फ्रेंड्स, कार्टून साउंड इफेक्ट्स लिखिएगा तो आपको बहुत सारा मिल जाएगा। यहाँ से आपको कुछ नहीं करना है फ्रेंड्स, जैसे कि साउंड इफेक्ट्स है ये हुआ, और फ्रेंड्स जैसे कि वो करता है, देखिए फ्रेंड्स कुछ इस प्रकार से जो भी हो, ये सब और भी बहुत सारे हैं। देखिए फ्रेंड्स कुछ इस तरह से रहेगा। इन सबको कैसे डाउनलोड करना है फ्रेंड्स, मैं आज आपको क्लियर कर दूंगा कैसे डाउनलोड करना है। फ्रेंड्स, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा तो आप समझ जाइएगा। मैं आपको पूरा तरह से सिखा दूंगा कैसे आपको डाउनलोड करना है, यहाँ से कैसे करना पड़ेगा डाउनलोड। फ्रेंड्स, अपनी फाइल में कैसे जाएगा, वहाँ कैसे लगाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको मैं आज पूरा क्लियर ही कर दूंगा। तो फ्रेंड्स, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए होंगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ से सर्च करना पड़ेगा और इधर देखिए थ्री डॉट पर सिलेक्ट करके आपको जो भी पसंद हो वहाँ पे सिलेक्ट करके यहाँ पे शेयर का ऑप्शन आ रहा है, शेयर पर क्लिक करके आपको लिंक कॉपी कर लेना है जो भी आपको डाउनलोड करना है। फ्रेंड्स, यहाँ से शेयर करने वाले पर जाकर लिंक को कॉपी करने के बाद आपको चले जाना है क्रोम ब्राउजर पे। यहाँ पे जाके आपको लिखना पड़ेगा यूट्यूब वीडियो डाउनलोड। फ्रेंड्स, आपको लिखना है यूट्यूब वीडियो डाउनलोड फ्रेंड्स, और सर्च कर देना है। तो फ्रेंड्स, आपके सामने एक पेज खुल के आ जाएगा, जो कि देखिए सबसे फर्स्ट वाले पे ही लिखा हुआ है ssyoutube.com। फ्रेंड्स, ध्यान से देख लीजिए, सबसे ऊपर ही लिख रहा है ssyoutube.com। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट वाले पे यूट्यूब वीडियो डाउनलोड लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स कुछ इस प्रकार से खुल के हमारे सामने आ जाएगा नया पेज। तो फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से आने के बाद देखिए फ्रेंड्स, आप ठीक से देख लीजिए इस लिंक को। फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे भी लिखा हुआ आ रहा है ssyoutube। फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है यूट्यूब वीडियो डाउनलोडर। फ्रेंड्स, यहाँ पे कुछ नहीं करना है, पेस्ट योर वीडियो लिंक हियर कह रहा है। फ्रेंड्स, यहाँ पे प्रेस करके रखना है और पेस्ट कर देना है अपने जो भी किया है। देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस प्रकार के 720 और 360 में हमेशा आपको देगा डाउनलोड करने के लिए। फ्रेंड्स, इससे ज़्यादा नहीं देगा। फ्रेंड्स, इतना से ही हमारा काम चल जाता है, सिर्फ म्यूजिक ही तो चाहिए। फ्रेंड्स, यहाँ से आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, तो 360 से या 720 से, जो भी आपको करना पड़ेगा फ्रेंड्स, यहाँ से आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया वीडियो कैसे डाउनलोड करना है। फ्रेंड्स, अगर आपको MP3 डाउनलोड करना होगा तो फ्रेंड्स वो कैसे करेंगे, तो फ्रेंड्स इसी वीडियो में आगे मैं आपको बताता हूँ। अगर आपको MP3 डाउनलोड करना पड़ेगा किसी भी साउंड इफेक्ट का, कार्टून वीडियो इफेक्ट का, किसी का भी बैकग्राउंड डाउनलोड करने पड़ेगा, म्यूजिक किसी भी वीडियो का। तो फ्रेंड्स, आपको करने के लिए कुछ नहीं, यहाँ पे जैसे यूट्यूब वीडियो डाउनलोड लिखे थे उसी तरह यहाँ लिखने पड़ेगा यूट्यूब म्यूजिक लिखना पड़ेगा। फ्रेंड्स, सिर्फ म्यूजिक डाउनलोड, यूट्यूब म्यूजिक डाउनलोड लिखिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स, आपके सामने देखिए फर्स्ट वाला जो लिंक आ रहा है, इस पर सिलेक्ट करना पड़ेगा। फ्रेंड्स, क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आ गया डाउनलोड यूट्यूब म्यूजिक, और यहाँ पे आपको कुछ नहीं फ्रेंड्स, ऐड आ रहा है, इसको हम कट कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए पेस्ट करने के लिए दे रहा है सर्च और पेस्ट योर लिंक, यहाँ पे पेस्ट कर देंगे अपना लिंक और डाउनलोड पर सिलेक्ट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने जो यहाँ पे किया था कुछ इस प्रकार से ऐड भी आएगा। फ्रेंड्स, उसको कट कर लीजिएगा। देखिए नो कॉपीराइट, देखिए फ्रेंड्स कुछ इस तरह से आ गया। यहाँ से आपको अपने हिसाब से देखिए क्वालिटी में, जिस क्वालिटी में आपको करना पड़ेगा MP3 सब यहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।